नाजरीन, ये रेलवे स्टेशन है और आज मेरी रवानगी है रोड़ी। तो अभी रहमान बाबा एक्सप्रेस का इंतज़ार कर रहा हूँ। 12:15 बजे आएगी, तकरीबन 1 घंटा पड़ा है। नाजरीन, मेरा बेटा हुसैन अहमद मुझे स्टेशन पर छोड़ने आया है और अब हम जो है रहमान बाबा एक्सप्रेस हब का इंतज़ार कर रहे हैं ट्रिग रोड कराची पर। बड़ी रश उतरी है बिजनेस एक्सप्रेस से और माशाल्लाह तकरीबन तबलीगी जमात के लोग हैं। नाजरीन, एक डाउन ट्रेन पहुंची है ट्रिग रोड कराची पर। सामने से इंजन आ रही है, जिसकी वजह से रहमान बाबा को पीछे खड़ा किया गया है। नाजरीन, ट्रिग रोड कराची पर रायगंज से आई हुई जमात स्टेशन पर नमाज पढ़ रही है। हुसैन अहमद जो मुझे ट्रेन में बिठाकर रवाना हो रहे हैं अभी, मेरा बड़ा बेटा। नाजरीन, 3 घंटे जो है लेट है ट्रेन मेरी। रहमान बाबा को 12 बजे पहुंचनी थी ट्रिग रोड पर, अभी 3 बजे पहुंची है और अभी निकल रही है ट्रिग रोड कराची से।